हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग जो रियर बैक पैड है उसमें थोड़ा सा नॉइज़ आता है कभी कभी। ये मैंने कल साफ़ करने के बाद अभी थोड़ा नॉइज़ नहीं है, लेकिन आज हम लोग देखते हैं ये बैक पैड कैसे चेंज करते हैं और कैसे वो नॉइज़ को भी रिमूव करते हैं। उसके लिए हम लोगों को चाहिए एक प्लायर। अगर प्लायर है तो अच्छा है, वरना ये जो क्लिप है वो हाथ से भी निकल सकता है। और दूसरी आप लोगों को एक, हमारे भाषा में एक कांटी बोलता है, यहाँ पर हम लोगों को मारना चाहिए। ब्रेक पैड भी चेंज करते हैं और देखते हैं कि नॉइज़ आता है या नहीं। अभी देखते हैं ब्रेक पैड कैसे चेंज करते हैं। वीडियो में बने रहिए, तब तक के लिए आप लोग लाइक कीजिए। अगर जो भी नया है मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरे पास यूज ब्रेक पैड्स है। जब मैं नेपाल टूर पे गया था कन्याम, उस वक्त मैंने थोड़ा चेंज करके, ये बहुत है, देख सकते हो आप लोग। ये चेंज करने वाला हूँ, चलिए शुरू करते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये अगर आप लोगों के पास प्लायर है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो हाथ से भी निकल सकते हैं, खुल सकते हैं। यहाँ आप लोगों को ये थोड़ा सा मारना चाहिए ऐसे। थोड़ा बहुत तो है, लेकिन इसको चेंज करते। इसको थोड़ा आप लोग इसे साफ कीजिए लगाने से पहले। इससे क्या होगा कि आप लोगों का जो बैक पैड में नॉइज़ आता है वो इससे जा सकता है। देखिए आप लोग साफ करने के बाद पीछे लगाइए ऐसे। बहुत सिंपल है, इस तरह से फिर लगाइए। पीछे से आप लोग तब तक, जब तक ये जो है होल है, ये जो पिन था, ये लोग आप लोग घुसाने के बाद हम लोग का ब्रेक हो चुका है। 2-3 मार दीजिए। उसके बाद आप लोग का जो नॉइज़ है और ब्रेक इश्यूज है वो तो खत्म हो जाएगा।